महामारी के दौरान अगर किसी को मौसम के बदलाव के कारण भी खांसी जुकाम जैसी समस्या हो रही है तो उसके मन में कोरोना के लक्षण को लेकर कई तरह की बातें आने लगती हैं। महामारी की गंभीरता को देखते हुए लोगों में काफ़ी डर बना हुआ है, जिसका असर उनके दिमाग पर पड़ रहा है। आपको अगर कुछ दिनों से खांसी जुकाम है तो आज हम आपको बता रहे हैं खांसी जुकाम दूर करने का ऐसा घरेलू नुस्खा जो आपकी शुरुआती खांसी जुकाम को 3-4 दिनों में ठीक कर देगा। काली मिर्च खांसी जुकाम के अलावा कई अन्य बीमारियों में भी कारगर मानी जाती है। आइए जानते हैं इसके घरेलू उपाय। काली मिर्च पोषण तत्व। काली मिर्च में पेपरिन नामक तत्व पाया जाता है। यह तत्व औषधि गुणों से भरपूर है। इसमें आयरन, पोटेशियम, मैग्नीशियम, मैंगनीज, जिंक, क्रोमियम, विटामिन ए और अन्य पोषक तत्व पाए जाते हैं। काली मिर्च के कारगर उपाय। आप सर्दी जुकाम से परेशान हैं तो काली मिर्च को गर्म दूध में मिलाकर लें। बार बार जुकाम होता है तो 15 दिन तक एक काली मिर्च बढ़ाते हुए उसका सेवन करें। उसके बाद 15 दिन तक एक घटाते हुए लें। इससे बार बार होने वाली जुकाम की समस्या से छुटकारा मिलेगा। कफ बनता है तो 1 चम्मच शहद में 2-3 बारीक कुटी काली मिर्च के साथ 1 चुटकी हल्दी मिलाकर उसका सेवन करें। अगर आप लगातार खांसी से परेशान हैं तो काली मिर्च के 4-5 दानों के साथ किशमिश के 15 दाने चबाने से आराम मिलेगा। अगर गला बैठ गया है और गले से खरखराहट भरी आवाज़ निकल रही है तो काली मिर्च को घी और मिश्री के साथ मिलाकर खाएं, गला ठीक हो जाएगा। फेफड़े और सांस नलियों में संक्रमण है तो काली मिर्च और पुदीने की चाय का सेवन कर सकते हैं। खांसी से परेशान है तो काली मिर्च के पाउडर को गुड़ में मिलाकर उसकी गोलियां बनाकर सेवन करें, जल्दी आराम मिलेगा। पेट में गैस की समस्या है तो 1 कप पानी में आधा नींबू का रस, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच काला नमक मिलाकर पिएं। उल्टी दस्त होने पर काली मिर्च का सेवन फायदेमंद है। इसके लिए काली मिर्च, हींग व कपूर को 5-5 ग्राम लेकर मिला लें। उसके बाद राई के बराबर छोटी छोटी गोलियां बना लें। इन गोलियों का हर 3 घंटे के बाद सेवन करें। पेट में कीड़े की समस्या है तो काली मिर्च को किशमिश के साथ 2-3 टिपील चबा कर खाएं। 1 गिलास छाछ में थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर मिलाकर पीने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। बदहजमी होने पर कटे हुए नींबू का आधा टुकड़ा लें, बीज निकाल लें। इसमें काला नमक और काली मिर्च भरकर गर्म करके चूसें। काली मिर्च उनके लिए भी बहुत उपयोगी है जिनकी आंखें कमज़ोर हैं। काली मिर्च को पीसकर उसके पाउडर को देसी घी के साथ मिलाकर खाने से आँखों की रोशनी बढ़ती है। दांतों में होने वाले रोग जैसे पायरिया से परेशान हैं और दांत कमज़ोर हैं तो काली मिर्च को नमक के साथ मिलाकर दांतों पर लगाएं। याददाश्त कमज़ोर है तो काली मिर्च को शहद में मिला